दोस्तों ये हुंडई की ग्रैंड आइटन गाड़ी है और इस गाड़ी में कस्टमर का जो कंसर्न है इंजन नॉइज, जैसे ही गाड़ी को स्टार्ट करने हम कर लेते हैं उसके बाद देखिए एक आवाज़ तो अभी भी आ रहा है, लेकिन ये एक्सीलरेटर करने में ये आवाज़ थोड़ा थोड़ा करके बहुत ज़्यादा होता है। तो अभी मैं गाड़ी को एक्सीलरेटर करता हूँ। आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं कि ये कट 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 करके एक नॉइज़ हो रहा है। तो अभी मैं इसको बाहर इंजन कंपार्टमेंट में लेके आपको दिखाता हूँ कि ये आवाज़ कैसा है। अभी दोस्तों हमने इस गाड़ी का जो साइड का बेल्ट रहता है, फैन बेल्ट, वो सारा बेल्ट एक ही बेल्ट रहता है, वो बेल्ट मैंने खोल दिया ताकि आपको जो नॉइज़ है वो क्लियर समझ में आए, क्योंकि कभी कभार ये बाहर का जो पुली वगैरह है इससे भी नॉइज़ होता है। तो इसको श्योर करने के लिए मैं बाहर का जो पुली है उसको खोल दिया। अभी देखिए इंजन से एक नॉइज़ आ रहा है, कट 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 करके। एक्सीलरेट। ये जो नॉइज़ है, ये नॉइज़ क्यों हो रहा है ये अभी हमको देखना है। नॉर्मली जो इस तरह का नॉइज़ होता है इसके लिए तो मुझे लग रहा है कि इसकी शायद टाइमिंग साइड से ही मेन नॉइज़ है। इसके लिए शायद मुझे ये चेन जो है, चेन और जो टेंशनर रहता है हाइड्रोलिक, उसको चेंज करने से शायद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों अभी जो है हम लोग इस गाड़ी का इंजन को डाउन करेंगे और इसके लिए मुझे इसकी जो सारा इंजन का कनेक्शन वगैरह, फ्यूल लाइन और साथ साथ एसी का गैस वैसे अभी रिकवरी हो रहा है। और ये जो आगे से आपका आरएसबी सपोर्ट, रेडिएटर सपोर्ट बैरिकेड है, इसको भी हम लोग खोल लेंगे। और उसकी जो इंजन जब डाउन होगा तो तब लिफ्ट में चढ़ा के इसकी इंजन डाउन कैसे करता है वो हम आपको दिखाते हैं। नहीं तो अब दोस्तों फाइनली इसकी जो सारा वायरिंग हार्नेस वगैरह है ये सब मैंने खोल दिया। और इसकी जो सारा लाइन कनेक्शन था, जैसे कि हीटर कोड का जो पाइप है और गियर शिफ्टिंग लीवर का सारा जो कनेक्शन है ऑलमोस्ट खोल दिया है। देख सकते हैं इंजन अभी इस तरह का कंडीशन में है कि इसकी जो ये वाला माउंटिंग, मेन माउंटिंग, और इसकी जो गियर बॉक्स का माउंटिंग है, ये दोनों माउंटिंग खोलने से मेरा जो इंजन है ये अभी बाहर चला आएगा। तो बाकी जो वीडियो है वो मैं इंजन उतारने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि इस गाड़ी का इंजन में जो नॉइज़ था इसके लिए हमने तो पहले इसकी इंजन को उतार दिया। अभी इस इंजन को जो है मेन जो कंसर्न है टाइमिंग साइड से, वो डिसमेंटलिंग चल रहा है। तो इसके लिए हम लोग थोड़ा इंजन को पहले हल्का कर लेंगे। अभी दोस्तों हम इसका जो टाइमिंग चेन अगर आपको कभी भी चेंज करने का ज़रूरत है उसके बारे में एक बार बताएंगे। तो टाइमिंग मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जैसा कंडीशन में है उस कंडीशन में आप कवर ववर खोल दीजिए। इसलिए ना कि आपको क्रैंक कौन सी पोजीशन में है, क्या है, ये सब देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहले जो सारा गाइड है हम उस गाइड को खोल देंगे। बोल्ट को पहले
सारा गाइड लगा हुआ है, इसको हम पहले हटा देंगे। अभी मेरा ये जो साइड का कवर है वो सब तो हमने खोल दिया है। अभी ये जो टेंशनर है वैसे ये मेरा चेंज होगा, चेन वेन सब चेंज होगा, तो मैं इसको अच्छे से ताकि स्लिप ना हो जाए ये तो कभी कभी लगाने में लोगों को दिक्कत हो जाता है कि कौन सा साइड रहेगा, ये नीचे के साइड है या ऊपर के साइड है। तो इसीलिए मैं इसको खास करके दिखा रहा हूँ कि देखिए जिस साइड में आपका ये ज़्यादा प्लास्टिक का पार्ट रहता है वो ऊपर की तरह हमेशा रहता है, और ये साइड देखिए पूरा एकदम लेवल में है तो ये नीचे की तरफ रहेगा। यहाँ पर भी देखिए जो ज़्यादा बड़ा प्लास्टिक का पार्ट है वो ऊपर की तरह है, और यहाँ पे जो लेवल में है वो आपका नीचे की तरफ ही रहेगा। तो इसमें आपको ताकि आगे से कंफ्यूजन ना हो इसीलिए मैं बता दिया। दोनों चेन रहता है इसमें, वैसे ये चेन में भी मार्किंग किया हुआ है अभी तक। इसको खोलने के लिए मुझे इसको थोड़ा ढीला करना ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हाई प्रेशर पंप की स्पॉकेट है, लाइट थोड़ा बंद कर लेता हूँ। लाइट तो ऑन करना ही पड़ेगा। अच्छा, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये जो हाई प्रेशर पंप की स्पॉकेट है यहाँ पे टीथ उसका टूटा हुआ है, और इसके वजह से आपका जो प्रॉब्लम है ये कट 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 करके नॉइज़ हो रहा है। ये स्पॉकेट का जो टीथ है ये टूटा हुआ है, यहाँ पे दोनों टीथ, और बाकी यहाँ पे एक टीथ देखिए टूटा हुआ है, और यहाँ पर भी एक टीथ आपका टूटा हुआ है। तो ये टूटने के कारण से जब भी चेन इसमें से जा रहा है तो उस कंडीशन में ये नॉइज़ कर रहा है। तो अभी मुझे सबसे पहले इसका जो स्पॉकेट है इसी को चेंज करना ज़रूरी हो जाता है। वैसे मैं इस गाड़ी का जो चेन है वो चेन भी चेंज कर दूंगा, और इसकी जो हाइड्रोलिक टेंशनर रहता है दोनों साइड में, ये दोनों टेंशनर भी चेंज कर देंगे। दोस्तों इस गाड़ी की जो मेन रीज़न था वो स्पॉकेट तो मैंने चेंज कर दिया, वैसे साथ साथ चेन और टेंशनर ये भी चेंज कर दिया, क्योंकि मेन इसी में आपका प्रॉब्लम था। इसकी प्रॉब्लम होने की वजह से ही आपका ये जो स्पॉकेट है, ये स्पॉकेट देखिए साइड से पूरा एकदम इस तरह से डैमेज हो गया था। अब यहाँ पे मैंने नया स्पॉकेट डाल दिया और साथ साथ इसकी जो हाइड्रोलिक टेंशनर और चेन सब चेंज कर दिया है। तो ये टाइमिंग मेरा अभी कंप्लीट है, पूरा काम जो है इसका टेंशनर वेंशनर सब कुछ मैंने बदल दिया है, और ये नया स्पॉकेट भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। बस टाइमिंग करने के बाद
जब सब कुछ काम कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे जो पंप का बोल्ट है या नट है, ये नट को हम बस इसमें लगा देंगे। और इसकी जो टाइमिंग मार्क है वो एक बार मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए टाइमिंग मार्क है, चेन में भी है और साथ साथ इसकी जो स्पॉकेट है उसमें भी है। साथ साथ हाई प्रेशर पंप के यहाँ पर भी स्पॉकेट में भी मार्किंग है और इसकी चेन में भी मार्किंग है। वैसे मेरा ये टाइमिंग सिस्टम के ऊपर ये वीडियो मेरा ऑलरेडी अपलोडेड है यूट्यूब में, आप चाहें तो वो देख सकते हैं। ऊपर मैं इसका लिंक दे दूंगा। तो अभी जो फाइनल काम बाकी है, ये जो टेंशनर है उसको लॉक बस खोल देने से ये जो चेन है ये सब टाइट हो जाएगा। तो अभी इसकी जो लॉक है वो बस हम खोल देंगे। बस ये दोनों इस तरह से लॉक रहता है नया टेंशनर में। ये खोल देने के बाद आपका टाइमिंग जो है ये बिल्कुल चेन सारा टाइट हो जाएगा। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं मेरा इंजन का जो नॉइस का काम था वो मेरा कंप्लीट हो गया है। मेनली हाई प्रेशर पंप का जो स्पॉकेट टूट गया था उसी के कारण नॉइज हो रहा था, और साथ साथ उसकी जो हाइड्रोलिक टेंशनर था चेन का उसका खराब होने की वजह से भी वैसे एक्चुअली वो हाई प्रेशर पंप का स्पॉकेट टूटा है। अभी इंजन का जो साउंड है वो आप देख सकते हैं कि मेरा बाहर का बेल्ट वगैरह सब कुछ मैंने लगा दिया और इंजन में अभी बिल्कुल स्मूथ सा नॉर्मल सा साउंड है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वीडियो से आपको समझ में आया होगा कि इस हाई प्रेशर पंप का स्पॉकेट टूटने की वजह से भी चेन की साइड से इस तरह का नॉइज़ होता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।